फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप लोग ठीक ही होंगे। आप लोग से मैंने पूछा हुआ था, बहुत लोग लाइव में जाके ये कमेंट किया था कि आप लोग बताओ कि मैं कौन सा वीडियो बनाऊं, बट कुछ आइडिया मिले मुझे लाइव से जाके। तो मैंने वीडियो सोच लिया कि नेक क्रैकिंग का आप लोग का रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा आ रहा था, और साथ में मैं हेयर क्रैकिंग भी करूँगी, उसके बाद हल्का सा मसाज है, क्योंकि क्रैकिंग करने के बाद ना थोड़ी सी ना थोड़ी सी मेरे सर में ना पेन होने लगती है, इसलिए हल्की सी मसाज करने से वो रिलैक्स फील होती है। इसलिए तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। एंड अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो को लाइक कमेंट तो आप लोग कर ही देंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं नेक से हेयर को मैं यहाँ पे कवर कर लेती हूँ। ओके, एंड नेक से बैक साइड थोड़ा सा होती हूँ। ये देखिए आवाज़ किया। यहाँ पे मैं बैक साइड से दिखाऊंगी तो आपको क्लियर दिखेगा। एंड
बाय बाय, मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, लव यू, बाय बाय।